हेलो दोस्तों, आज बात करने वाले हैं कप्यू टैबलेट के बारे में, जो मुख्य रूप से सूखी खांसी, बंद नाक, छींक और एलर्जी के लक्षण, आँखों से पानी आना के इलाज में उपयोग की जाती है। यह दवा बलगम को पतला करती है और नाक की रक्त वाहिनियों को सिकुड़कर आराम देती है। गले की खराश और खांसी की इच्छा को कम करती है। सांस लेने में आराम पैदा करती है। बहती नाक, आँखों से पानी आना, छींक आना राहत प्रदान करती है। थैंक यू।